राति अधरे तांडव रचिला कालबैसाखी भिजिला ट्विन सिटी बिजुली घड़घड़ी सहित पवन वर्षा बेहाल है द्वैत नगरी भुवनेश्वर कटक समेत अनेक स्थान में कालबैसाखी प्रभाव में गतकाली राति घड़घड़ी सहित प्रबल वर्षा होईछि। रास्ता उपर गछ सबू उपुड़ी पड़ता बेले तलिया अंचल घर भितर पानी पशि जाइथिला। बिजुली घड़घड़ी सहित पवन बेग घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर रही। भुवनेश्वर में 76.8 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कर पारादीप 51.4 पुरी में 37.8 और बालेश्वर में 35 मिलीमीटर वर्षा होईछि रेकर्ड। अनुगुल ढेंकानाल केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा और पुरी में राति झिपिझिपि वर्षा सहित 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिता। आसंता 5 दिन पर्यंत कालबैसाखी चेतावनी जारी करिछि पाणीपाग विभाग। आज 4 जिला मयूरभंज बालेश्वर भद्रक और जाजपुर को जारी होईछि येलो वार्निंग। विषय अधिक आलोचना करिसेंती कटक रिपोर्टर देवाशीष पंडा। कालबैसाखी प्रभाव में गतकाली राति रे देखा मिलता कि कटक रे प्रबल वर्षा होता। वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी देखा मिलता। एक द्वैत नगरी रे देखा मिलता कि उभय कटक भुवनेश्वर वर्षा होता और प्रबल वर्षा होता जहाँ फल कटक रे आम जदि कटक कथा आलोचना करवा कटक विभिन्न स्थान में वाटर लगिंग अर्थात जलबंदी समस्या देखा जाइए। कटक जदि आम देखा खुंटिया लेन हो खुंटिया लेन किसी स्थान हो बादामबाड़ी रक्सी लेन किसी स्थान हो एपटे बिडानासी किसी स्थान हो यही किसी स्थान में जलबंदी समस्या उपजी जहाँ फल जनजीवन अस्तव्यस्त अच्छा। तो मो सहयोगी कह सीधा सड़क चित्र देखिए। बर्तमान आम अच्छु कटक बादामबाड़ी खुंटिया लेन अच्छु। तो आपको सीधा सड़क चित्र देखा चाहिए। आप सीधा सड़क चित्र देखिपे ये हूँ बादामबाड़ी खुंटिया लेन चित्र रही। खुंटिया लेन जदि कथा कहवा ये पाखापाखि अनेक स्थान जो पानी जमी जहाँ फल जनजीवन अस्तव्यस्त होती। तो निहाती भाव में ये जो स्थिति आप अनुमान करुवे केते पानी जमी। तो निहाती भाव में आप जो ताजा चित्र देखुं ये हूँ कटक बादामबाड़ी खुंटिया लेन चित्र रही। ये अनेक स्थान में पानी जमी। कटक कथा जदि कहवा कटक हूँ 52 बजर 53 गल्ड सहर कटक सहर 1000 वर्षर सहर कटक सहर। किंतु कटक सहर जदि देखा विगत दिन में अनेक देखीचे कि यही सामना चित्र सामना को आसी बहुत पानी जमी थाए जहाँ फल जनजीवन अस्तव्यस्त होता। भाई कौन कहे ये जो दुकान घरे पानी पशुला? हाँ पानी पशि जाइतला। केते कोन पानी पशुला आज्ञा? पादरु आंठुए जांठी पानी। कोन जिंस पत्र लॉस होइछि? तले तो अल्प किछि थिला लॉस होइछि। सीएमसी आ पर टिके दृष्टि दबा आवश्यक होई पड़िछि कारण ये जदि टिके दृष्टि दबा जदि मोटर पानी पंप रो एटी जदि व्यवस्था करा जिवो ये जल निष्कासित होई जिवो जहाँ फल जनजीवन अस्तव्यस्त हेबे नै कारण जीवा आसिया पय सुविधा हबो। कटकरू वीडियोग्राफर स्वयंश्री सहित देवाशीष पंडा, कलिंगा टीवी।